तो 5 से 10,000 रुपए बचा सकते हो अपने पीसी बिल्ड के ऊपर। फटाफट से बताता हूँ कैसे। सबसे पहले तुम इस वेबसाइट पे आओगे, यहाँ कॉन्फ़िगर बिल्ड पे क्लिक करके जाओगे। यहाँ पे ऐड ग्राफिक कार्ड पे जब तुम क्लिक करोगे ना नीचे, तुमको मान लो कि 9070 XT चाहिए और यहाँ पे देखो, यहाँ पे जितने भी 9070 XT मार्केट में अवेलेबल है सारे दिख गए। तुमको यहाँ पे चूज करने का ऑप्शन आएगा और तुमको ये दिख जाएगा कि सबसे सस्ते से लेके सबसे महंगा कौन सा रिटेलर इस ग्राफिक कार्ड को बेच रहा है। और नॉर्मली लोग भाई 80-80 हजार रुपए में ये ग्राफिक कार्ड खरीद रहे हैं, फिर बोल रहे हैं हमसे पीसी बिल्ड नहीं हो पा रहा। सोचो कि बाकी सारे प्रोडक्ट्स में तुमको जब पता चलेगा कि लोवेस्ट प्राइस कहां मिल रहा है, वहां से तुम ऑर्डर करोगे तो अपने पीसी पे कितने पैसे बचाओगे। और अगर तुमको इस वेबसाइट का लिंक चाहिए तो फॉलो करके कमेंट कर दो लिंक।